अच्छा नया साल आने वाला है जी। और बढ़ते साल के साथ आपको आगे बढ़ता देख रोकने वाले लोग भी बढ़ रहे हैं। आ, तो एक सुनिएगा कि नया नया साल है, नया नया माल है, यहाँ लोग बिछाते मुझको रोकने के लिए जाल है। नया नया साल है, नया नया माल है, यहाँ लोग बिछाते मुझको रोकने के लिए जाल है। अरे समझाओ कोई इन नादानों को, ये लड़का कभी ना थमने वाला काल है। शुक्रिया। कि दिल में कुछ और दिमाग में कुछ और रखती है वो लड़की, हर वक्त अपना फोन लॉक रखती है। क्या दिल में कुछ और दिमाग में कुछ और रखती है वो लड़की, हर वक्त अपना फोन लॉक रखती है। और लिखती तो है इंस्टा के बायो में पापा की परी, असल में अपने ही पापा को ब्लॉक रखती है। दोबारा जीरो, बिल्कुल बिल्कुल। क्या दिल में कुछ और दिमाग में कुछ और रखती है वो लड़की, हर वक्त अपना फोन लॉक रखती है। दिल में कुछ और दिमाग में कुछ और रखती है वो लड़की, हर वक्त अपना फोन लॉक रखती है। और लिखती तो है इंस्टा के बायो में पापा की परी, असल में अपने ही पापा को ब्लॉक रखती है। शुक्रिया। एक और सुनिएगा कि वो लड़की थी बहुत ही भोली भाली, चेहरे पर थी मासूमियत और होठों पे लाली। वो लड़की थी बहुत ही भोली भाली, चेहरे पर थी मासूमियत और होठों पर लाली। और जब देखा उसे तो मुझे तो लगी वो बड़ी निराली, क्योंकि यार वो लड़की थी पेक बनाने वाली। वो लड़की दिखने में है शरीर से थोड़ी मोटी, बनाती है बालों की दो चोटी और फिल्टर लगाकर लेती है दिन में 1000 सेल्फियां, मगर भूल जाती है बेचारी आखिर शक्ल तो वही है बासी रोटी। शुक्रिया। इश्क के खेल में लूटा गया हूँ तो लूट लिख रहा हूँ, तेरी कसमें वादों को सब झूठ लिख रहा हूँ। इश्क के खेल में लूटा गया हूँ तो लूट लिख रहा हूँ, तेरी कसमें वादों को सब झूठ लिख रहा हूँ। पढ़ना जरूर मेरे इस भेजे हुए खत को, इसमें तेरी बेवफाई का एक एक सबूत लिख रहा हूँ। पढ़ना जरूर मेरे इस भेजे हुए खत को, इसमें तेरी बेवफाई का एक एक सबूत लिख रहा हूँ। तू आई कुछ पल के लिए और सताकर चली गई, तू आई कुछ पल के लिए और सताकर चली गई, तुझे अपनी आंखों की धूल लिख रहा हूँ। तू आई कुछ पल के लिए और सताकर चली गई, तुझे अपनी आंखों की धूल लिख रहा हूँ। फैसला जो भी हो तेरा मंजूर है, खत के आखिरी पन्ने पर 3 बार कबूल लिख रहा हूँ। फैसला जो भी हो तेरा मंजूर है, खत के आखिरी पन्ने पर 3 बार कबूल लिख रहा हूँ। खत भेजा है तो ये मत समझना कि अब भी मोहब्बत है तुझसे, मगर अब तुझसे मोहब्बत करना ही मैं मेरी भूल लिख रहा हूँ। और इसका आखिरी शेर कुछ यूँ है कि आजकल मैं अपना वजूद लिख रहा हूँ, तुझे खुद से दूर लिख रहा हूँ। आजकल मैं अपना वजूद लिख रहा हूँ, तुझे खुद से दूर लिख रहा हूँ। इश्क में पड़े हर आशिक को मजदूर लिख रहा हूँ, और तू मान या ना मान तुझसे जुदा होने के बाद शायरियाँ खूब लिख रहा हूँ। एक सुनिएगा कि भरी सर्दी में गर्मी देखी है तेरे हाथों को मसलते हुए, तेरी आंखों में देखने पर देखा है मैंने अपनी नीयत को फिसलते हुए। भरी सर्दी में भी गर्मी देखी है तेरे हाथों को मसलते हुए, तेरी आंखों में देखने पर देखा है मैंने अपनी नीयत को फिसलते हुए। और मेरी रूह उस वक्त जिस्म से अलग हो गई जब देखा अपने रकीब को तेरी खिड़की से निकलते हुए। मेरी रूह उस वक्त जिस्म से अलग हो गई जब देखा अपने रकीब को तेरी खिड़की से निकलते हुए। तूने तो राह चुन ली बेवफाई की, मगर मुझे छोड़ दिया नफरत की आग में जलते हुए। तूने तो राह चुन ली बेवफाई की, मगर मुझे छोड़ दिया नफरत की आग में जलते हुए। दोस्त अब शराब से काम नहीं चलेगा, मुझे अब जहर पीना है। क्या दोस्त अब शराब से काम नहीं चलेगा, मुझे अब जहर पीना है। अब नहीं देखा जाता अपनी मोहब्बत को रकीब की बाहों में लिपटते हुए। शुक्रिया।